आज मैं आपको महान योद्धा गोरा बादल की कहानी कुछ कविता के माध्यम से सुनाऊंगा। यदि कविता पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। रावल रत्न सिंह को छल से कैद किया खिलजी ने, कालजाई मित्रों सरदगा किया खिलजी ने। खिलजी का चित्तौड़गढ़ में एक संदेशा आया, जिसको सुनकर शक्ति शोर का फिर अंधियारा सा छाया। 10 दिन के भीतर न पद्मिनी का डोला आदि आया, यदि न रानी रूप को तुमने दिल्ली पहुंचाया, तो फिर राणा रत्न सिंह का शीश कटा पाओगे। शाही शर्त न मानी तो पीठ पीछे पछताओगे। ये दारुल संवाद लहर सा दौड़ गया रण में, ये बिजली की तरह क्षितिज से फैल गया अंबर में। महारानी हिल गई थी, शक्ति का सिंहासन डोला था सत में मजबूर पल विजय स्वर में बोला था। रुष्ट हुए थे बैठे थे सेनापति गोरा रणधीर, जिसके रण से भय खाती थी खिलजी की शमशीर। अन्य सैन्य मेवाड़ी भी रण छोड़ गए थे, रत्न सिंह की संधि नीति से नाता तोड़ गए थे। पर रानी ने प्रथम वीर गोरा को खोज निकाला था, बन बन भटक रहा था, मन में तिरस्कार की ज्वाला थी। गोरा से पद्मिनी ने खिलजी का पैगाम सुनाया, मगर वीरता का अपमानित ज्वार नहीं मिट पाया। बोला मैं तुच्छ हूँ राजनीति क्या जानूं, निर्वासित हूँ राजमुकुट के हट कैसे पहचानूं। बोला पद्मी समय नहीं है वीर क्रोध करने का, अगर धरा की आन मिट गई तो घाव नहीं है भरने का। दिल्ली गई पद्मिनी तो पीठ पीछे पछताओगे, जीते जी राजपूती कल को दाग लगा जाओगे। राणा ने जो भी कहा मैं उसके माफी करो सेनानी, ये गोरा के कदमों में झुकी पद्मिनी रानी। ये क्या करती हो, गोरा पीछे हट गया और राजपूती कर्मियों का फिर धधक उठाता सोला। महारानी तुम हो सुसोदिया कुल की जगदम्बा, प्राण प्रतिष्ठा एक लिंग की ज्योति अग्निगंधा हो। गोरा के कंधों पर दुज्जा शीश रहेगा, महाकाल से भी राणा का मस्तक नहीं कटेगा। तुम निश्चित रहो महलों में, देखो समर भवानी और खिलजी देखेगा केसरिया तलवारों का पानी। राणा से सकुशल आने का गोरा नहीं करेगा, एक पहर तक सर कटने के बाद भी धड़ लड़ता रहेगा। एक लिंग की शपथ महाराणा वापस आएंगे, महाप्लय के घोर प्रबंधन भी राव रोक पाएंगे। शब्द शब्द में बाड़ी सेनापति का था तूफानी, शंकर के डमरू जैसी थी वीर भवानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। खिलजी मचला था पानी में आग लगा देने को, पर प्यासी बैठा था ज्वाला भी पी लेने को। गोरा का आदेश हुआ, सज गए थे 700 डोले, बांकुरे बादल से गोरा सेनापति बोले। खबर भेज दो खिलजी को, पद्मिनी स्वयं आती हैं, अन्य 700 सखियां भी साथ लिए आती हैं। स्वयं पद्मिनी ने बादल का कुमकुम तिलक किया था, दिल पर पत्थर रखकर भीगी आंखों से विदा किया था। और 700 सैनिक जो यम से भी लड़ सकते थे, हर सैनिक सेनापति था जो लाखों से लड़ सकता था। एक एक कर बैठ गए, सज गई थी डोलियां, पल में मर मिटने की होड़ लगी थी मेवाड़ी दल में। हर डोली में एक वीर था, 4 उठाने वाले, पांचों ही शंकर के गण की तरह समर मत वाले। बजा बजा कूंचता संघ सैनिकों ने जयकार लगाई, हर हर महादेव की ध्वनि चारों दिशाओं में लहराई। गोरा बादल के अंशतः जगी ज्योत की रेखा थी, मातृभूमि चित्तौड़गढ़ को फिर जी भर कर देखा। कर अंतिम प्रणाम चले घोड़ों पर सुबट अभिमानी, देख भक्ति की निकल पड़ी लिखने को वो अमर कहानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। जा पहुंची डोलियां एक दिन खिलजी की सरहद पर, उधर दूत भी जा पहुंचे खिलजी के रंग महल में। बोला शहंशाह पद्मिनी मल्लिका बनने आई हैं, रानी अपने साथ हुस्न की कलियां भी लाई हैं। मगर एक फरियाद थी उनकी, इसको पूरा करता हूँ, राणा रत्न सिंह को एक बार मिलवा दो। खिलजी उछल पड़ा और फौरन ये हुक्म दिया था, बड़े शौक से मिलने का शाही फरमान दिया था। पर शाही फरमान दूत ने गोरा तक पहुँचाया। गोरा झूम उठे, उस क्षण बादल को पास बुलाया। बोला बेटा वक्त आ गया है अब कट मरने का, मातृभूमि में बाढ़ धरा का दूत सफल करने का। ये लोहार पद्मिनी भेष में बंदी रह जाएगा, केवल 10 डोलियां ही गोरा के पीछे धाएगा। ये बंधन काट के हम राणा को मुक्त करेंगे, घुड़सवार कुछ उधर आड़ में तैयार रहेंगे। जैसे ही राणा आज सब आंधी बन जाना और चित्तौड़गढ़ उन्हें सकुशल पहुंचा देना। मगर भेद खुल गया, वीर पल भर में देर न करना, शाही भेष पर पहुंचकर तुम राणा पे कुछ भी देर न करना। राणा जाए जिधर शत्रु उधर न बढ़ने देना, एक यवन पर उनका पांव न धरने देना। मेरे लाड लाडले बादल आन न जाने पाए, तिल तिल कट मरना मेवाड़ों की जान न जाने पाए। ऐसा ही होगा काका, राजपूती अमर रहेंगे, बादल की मिट्टी भी गोरा की गंध रहेगी। जो फिर आ बेटा तुझे सीने से लगा लूं, हो ना सके अब मिलन अंतिम लाड लड़ा लूं। के कर बाहों में भर बादल को गले लगाया, धरती कांप गई अंबर का अंतस मन भर आया। सावधान कहकर पुनः पथ पर बड़े गोरा बूढ़े सेनानी, पहुंच लिए झट से मुड़कर बोड़ी आंखों के पानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। गोरा की चातुरी देखी चली राणा के बंधन काटे, छांट छांट कर शाही पहरेदारों के सर काटे। लिपट गए गोरा से राणा गलती पर पछताए, सेनापति की नमक हलाली देख कर नयन भर आए। पर खिलजी का सेनापति पहले से ही संकित था, वे मेवाड़ी चट्टानों वीरों से अतकिंतित था। पर लिया समझ नहीं पाया पद्मिनी को, मेवाड़ी सेना खिलजी की मौत साथ लाई थी। पहले
पहले से तैयार सैन्य दल को उसने ललकारा। निकल पड़ा टिड्डी का दल, रण का बजने लगा नगाड़ा। दृष्टि फिर गोरा की मानी, राणा को समझाया, रण मतवाले को रोका, जबरन चित्तौड़ पठाया। राणा चले शाही सेना का लहरा कर आई, खिलजी की आंखें नंगी तलवार पड़ी दिखाई। खिलजी ललकारा दुश्मन को भाग न जाने देना, रत्न सिंह का शीश काट कर बीरो दम लेना। टूट पड़ा मेवारी शेरो, बादल सिंह ललकारा, हर हर महादेव का गर्जा नभेदी जयकारा। निकली डोलियां मेवाड़ से, बिजली चमकने लगी, काली का खप्पर बजने, तलवारें खटकने लगी। राणा के पथ पर शाही सेनापति तनिक बड़ा था, पर हो गोरा का हिमगिरी सा अड़ा था। जहाँ जफर ने एकदम भी आगे न बढ़ने पाया, यही आदेश न मानो तो कुत्तों की मौत मरोगे। रत्न सिंह का दूर उसकी छाया तुम्हें नहीं मिलेगी, दिल्ली की भीषण सेना भी होली अभी जलेगी। ये कहकर महाकाल बन गोरा रण में हुंकारा, लगा शीश कटने तो वे रक्त समरसा बहने लगी धारा। खिलजी की असंख्य सेना को गोरों ने ललकारा था, लेकिन मानो रण में मृत्युंजय बन के टूट पड़ा था। पुष्प प्रकाशित होकर अग्नि प्रपो से, फूल खिला था ये असंख्य कटु संतापों से। वो मेवाड़ी शेर अकेला ही लाखों से लड़ता था, बड़ा जिस तरफ वीर उधर ही विजय मंत्र पड़ता था। जिस भीषण रण में दहली थी दिल्ली की तलवारें, घोड़ा से टकराकर टूट जाती थी खिलजी की तलवारें। मगर कयामत देखकर अंत में छल से काम लिया था, गोरा की जंगा पर अरी छिपाकर वार किया था। वहीं गिरे वीर का जोरा जफर करे सामने आया, शीश उतार दिया धोखा देकर मन में हर्षाया। मगर वाहरे में वाड़ी गोरा का धड़ भी दौड़ा था, किया जफर पर बार जैसे सर पर गिरा हथौड़ा था। एक बार में शाही सेनापति को चीर दिया था, जफर मोहम्मद को केवल धड़ से निर्जीव किया था। जो ही जफर कटा शाही सेना का साहस लर्जा, काका का धड़ देख बादल रुद्र सा गरजा था। अरे कायरों नीच भंगलों, छल से करते हो रण में तुम, किस बात पर बनते हो मर्द, यूं ही घूमते रहते हो तुम। ये कहकर बादल उस क्षण बिजली टूट पड़ा था, मानो धरती पर अंबर का शीश गिरा था। ज्वालामुखी फटा हो जैसे दरिया हो तूफानी, सदियां दोहराती हैं बादल और रण की कहानी। अरी का भाला लगा पेट में, आंतें निकल पड़ी थी, जख्मी बादल लाखों तलवारें खिंच पड़ी थी। कसकर बांध लिया आंतों को केसरिया पगड़ी से, रंचक डिकाना प्रलयंकर सम्मुख मृत्यु खड़ी थी। अब बादल तूफान बन गया था, शक्ति बड़ी फौलादी, मानो खप्पर लेकर रण में लड़ती हो आज़ादी। उधर वीरता गोरा का धड़ इधर कट रहा था, मगर इधर लाशों से भूतल पट रहा था। आगे दिए बांध दिए थे जब लड़ाई, उस दिन समर भूमि में लाखों बादल दिखे पड़ाई। मगर हुए परिणाम वही जो होना था, उनको तो कण कण अरियों में शोर से धोना था। मेवाड़ी सीमा में राणा सकुशल पहुंच गए थे, गारो बादल तिल तिल कर रण में खेल रहे थे। एक एक कर मिट रहे थे वीर सिपाही, रत्न सिंह का सैनिक किंचित भी आँच न आने पाई। गोरा बादल का सब भारत माता रोई थी, अपनी दो प्यारी ज्वंत मणियाँ खोई थी। धन्य धन्य हो मेवाड़ी गोरा बादल का बलिदान, जिनके बल से हो रहा था पद्मिनी का सतीत्व का अभिमान, जिस कारण से मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी।